तो आज आया है मेरे पास एक पोको का फ़ोन और उस फ़ोन का इमरजेंसी होके बैठ गया है। उसका प्रॉब्लम ये है तो सिम शो नहीं हो रहा है। सो फ्रेंड्स, तो अभी हम उसको चेक करेंगे। सबसे पहले हम उसको सिम इजेक्टर से की मदद से उसका जो सिम होता है वो निकाल के और दोबारा बिठा के 1 में अगर रहे तो 2 पर बिठाएंगे और 2 पर रहे तो 1 पर बिठाएंगे। ऐसा करके हम फिर से सेट को सिम को लगा के सेट को ऑन करेंगे और करके देखेंगे कि उसका प्रॉब्लम सॉल्व हुआ है या नहीं हुआ। और अगर फ्रेंड्स आपकी सिम नंबर 1 पे है तो आप नंबर 2 में लगाइए, और अगर नंबर 2 पे है तो नंबर 1 पे लगाइए। और लगाने के बाद आप सिम को अंदर करके और फ़ोन को सेट को ऑन कीजिए। ऑन करने के बाद चेक कीजिए कि आपका सेट काम कर रहा है या नहीं कर रहा है। तो देख सकते हैं मेरा सेट काम कर रहा है और उसका जो एयरटेल लिखा हुआ होता है वो भी शो हो रहा है, क्योंकि ये एयरटेल का सिम है। और अभी हम उसकी डाटा चेक करेंगे ऑन होता है या नहीं। तो अभी डाटा भी ऑन हो गया। सो फ्रेंड्स, अभी इंटरनेट चेक करते हैं होता है या नहीं। सो इंटरनेट भी कनेक्ट हो गया है।